हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एलर्जी को लेकर। वैसे देखा गया एलर्जी तो बहुत तरह का होता है, लेकिन ये जो एलर्जी मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो सबसे ज़्यादा कॉमन है। मतलब कि आम हो चुका है, सभी लोगों में ये पाया जाता है। किसी एज के वो लड़के हों, बूढ़े हों, जवान हो, बच्चे हों, कोई हो, या फीमेल हो, मेल हो, कोई हो, तो उनमें ये देखा जा रहा है ये एलर्जी बहुत ज़्यादा कॉमन हो चुका है। काफ़ी तरह का मेडिसिन लेकर वो थक चुके हैं, हार चुके हैं, लेकिन उनका जो एलर्जी है वो जाने का नाम नहीं ले रहा है। तो ये एलर्जी लगभग सभी लोगों में आजकल देखा जा रहा है। तो कौन से होम्योपैथिक मेडिसिन इसके लिए सबसे बेस्ट होगा, तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ किस तरह की एलर्जी में वो काम करेगा, कैसे लेना है, कब लेना है, कितनी मात्रा में लेना है, कब तक लेना है, और ये मेडिसिन कहाँ मिलेगा। तो पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो मैं मोहम्मद समीम हसन, स्वागत है आपका मेरे चैनल हेल्थ केयर होमी फार्मेसी में। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहले बढ़ते हैं कि किस तरह के एलर्जी में ये मेडिसिन सबसे अच्छा काम करेगा। तो सबसे पहले मेडिसिन का नाम बता देते हैं आपको, आप देख लीजिए। ये है एलरएड। ये वैक्सीन कंपनी का मेडिसिन आता है। कोई होम्योपैथिक फार्मेसी में आप जाएंगे तो ये आपको आसानी से मिल जाएगा। इसका एमआरपी जो है दोस्तों, ये है आपको एमआरपी इसका 185 रुपीज़ इसका एमआरपी है। कोई भी होम्योपैथी का आप फार्मेसी में आप जाएंगे तो आपको ये आसानी से मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस मेडिसिन को, मतलब कि खाने का तरीका क्या है, और सबसे पहले जानते हैं कि किस तरह का ये एलर्जी इसमें ये काम करता है। तो एलर्जी जैसे हो गया, जैसे कि आपको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, सांस लेने में आपको दिक्कत हो रहा है, और क्या हो रहा है कि आपका नाक हमेशा बंद रहता है, मतलब कि जाम रहता है। नाक आपका सांस ऑक्सीजन आप सही से ले नहीं पाते हैं, आपका नाक हमेशा बंद रहता है, जाम रहता है, जिसके वजह से आपको सांस लेने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तीसरा है कि बहुत ज़्यादा आपको छींक आएगा। जैसे कि आप सुबह उठेंगे और अपने बेडरूम से आप बाहर निकलेंगे, जैसे आप डोर ओपन करेंगे, देखेंगे बाहर जाने के बाद आपको छींक आ चलेगा। इतना छींक आएगा कि आपको कितने घंटों तक आप परेशान रहेंगे छींक की वजह से। और फिर क्या होगा, नाक आपका बहने लगेगा, काफ़ी छींक आएगा। तो ये हो गया कॉमन सिम्टम इसका कि ये जैसे आप रूम से बाहर निकलेंगे या फिर आप नहा के बाहर निकलते हैं बाथरूम से, तो देखा जाएगा कि आपको छींक आ चलेगा। तो ये हो गया पहला। दूसरा कारण, पहला हो गया सांस लेने में आपको तकलीफ होगा, दिक्कत होगा। दूसरा हो गया नाक जाम रहेगा। तीसरा आपको हो गया दोस्तों कि बहुत ज़्यादा छींक आएगा, जैसे मैंने आपको बताया। और चौथा हो गया कि हमेशा आपको सर्दी रहेगा, मतलब कि हमेशा आपको जुकाम रहेगा, सर्दी आपको बना रहेगा। चौथा हो कि पाँचवा हो गया दोस्तों कि आपको सर में आपको दर्द रहेगा, हमेशा आप सर में पेन महसूस करेंगे। तो ये सब एलर्जी के कारण होता है। और उसके बाद क्या होगा, साइनस का प्रॉब्लम, आपको हमेशा साइनस का प्रॉब्लम रहेगा, तो जिसके वजह से ये सब आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। साइनस के अलावा आगे बढ़ते हैं तो फिर आपको क्या होगा कि छींकते छींकते आपको आँखों से पानी गिरने लगेगा, पानी आपको आँखों से झड़ने लगेगा, आँख आपका छींकते छींकते एकदम लाल हो जाएगा, और ये आपको पूरा आँखों से पानी गिरने लगेगा। बॉडी में आपको किसी तरह का पेन अगर होता है, बॉडी में अगर एलर्जी के कारण पेन होता है, आपको हमेशा बॉडी में आपको पेन बना रहता है एलर्जी के कारण, तो उसमें ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा काम करता है। उसके बाद ये सब हो गया। उसके बाद क्या हो गया, धूल से एलर्जी, डस्ट एलर्जी आपको अगर है, जैसे कि आप बाहर जा रहे हैं, घर के बाहर जा रहे हैं, और जैसे ही कोई धूल का कण वगैरह आपको देखते हैं कि आपके नाक के अंदर जाता है, या थोड़ा आप नाक पे हाथ लगा लेते हैं, उंगली लगा लेते हैं इस तरह से, तो देखें कि फिर आपको क्या होगा, छींक आपको आ चलेगा। इतना छींक आएगा कि आप परेशान हो जाइएगा। तो सबसे पहले ऐसा करना है कि पहचानना है कि आपको एलर्जी आपको किस तरह का है। ज़रूरी नहीं कि जो मैं आपको बता रहा हूँ इस सब तरह का सिम्टम्स आपके अंदर मौजूद हो। कोई एक तरह का आपको सिम्टम्स के अंदर हो सकता है। तो जब भी आप बाहर जाएँ, जब आप देख रहे हैं आपको डस्ट से एलर्जी है, तो जब भी आप बाहर जाएँ तो आप मास्क का इस्तेमाल कर लें या रुमाल अपना बांध लें, ताकि धूल का जो कण है आपके नाक के अंदर नहीं जाए और आपको छींक नहीं आए, ज़्यादा आपको परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। तो ये सब हो गया एलर्जी जो कि मैंने आपको बताया। किसी तरह का कोई भी आपको एक भी एलर्जी है या सारा एलर्जी भी अगर आपके अंदर पाया जा रहा है, देख रहे हैं आप, तो उसमें ये मेडिसिन जो आपको है एलरएड वैक्सीन कंपनी का, ये बहुत अच्छा काम करता है। अब बात करते हैं इस खाने का तरीका क्या है। तो देखिए, अगर आपको काफ़ी पुराना आपको एलर्जी है, काफ़ी सालों से आप इससे ग्रसित हैं, तो आपको लेना है 1 टैबलेट 4 बार। इसमें टैबलेट आता है,
तो एक टैबलेट आपको लेना है 4 बार, यानी एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट दोपहर, एक टैबलेट आपको शाम और एक टैबलेट रात। ये आपको एक टैबलेट करके 4 बार लेना है, डेली लेना है आपको। कब तक लेना है? जब तक आपका परेशानी कम नहीं हो जाता है, आप सही नहीं हो जाते हैं, तब तक आपको इसको लेते रहना है। उसके बाद बात करते हैं कि उससे थोड़ा आपको कम परेशानी, ज़्यादा आपको परेशानी नहीं है, थोड़ा कम परेशानी, तो आप ले सकते हैं एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट रात। लेने का तरीका क्या? लेने के आप टैबलेट आप चूस के भी ले सकते हैं, फीका टाइप का रहता है, ज़्यादा उसमें कोई इसका टेस्ट नहीं है, और चबा के भी आप खा सकते हैं, और या फिर आप निगल के पानी पी सकते हैं। तो ये हो गया लेने का तरीका। बहुत ज़्यादा आपको परेशानी है तो एक टैबलेट लेना है आपको 4 टाइम, थोड़ा कम है तो एक टैबलेट आपको लेना है 2 टाइम, और एकदम आपको हल्का प्रॉब्लम है, कभी कभी आपको छींक आ रहा है या जैसा जो भी मैं सिम्टम्स आपको बताया है, तो आप देख रहे हैं कभी कदार आपको ऐसा हो रहा है, तो उसमें आप एक टैबलेट डेली ले सकते हैं। मगर ध्यान ये रखिएगा, टैबलेट जो लेने का तरीका होता है, जैसे 4 टैबलेट आप ले रहे हैं तो उसको आप टाइम बांध देना है कि सुबह आपको 8 बजे लेना है, दोपहर 12 बजे लेना है, शाम 4 बजे लेना है, फिर रात आपको 8 बजे लेना है। सुबह शाम ले रहे हैं तो उसका टाइम बांध दीजिए। कहने का मतलब है कि रूटीन के हिसाब से टैबलेट को आपको लेना है, हाँ उसी टाइम आपको डेली लेना है। तो ये हो गया इसके बारे में। ये आप कहीं मिलेगा कहाँ? तो ये आप कोई भी होम्योपैथिक फार्मेसी में जाएंगे, इसका आप नाम बताएंगे या स्क्रीनशॉट कर लेंगे, आप दिखाएंगे तो ये आपको आसानी से मिल जाएगा। 185 इसका प्रिंट है, MRP इसका है, और ये वैक्सीन कंपनी का आता है, बहुत इफेक्टिव काम करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जिस तरह का सिम्टम आपको बताया उसमें ये बहुत ही अच्छा काम करता है। तो इसको जाएँ परचेज करें। और कब तक लेना है? तो इसका लेने का कोई ऐसा नहीं कि ऐसा कि आपको ज़्यादा लीजिएगा तो आपको साइड इफ़ेक्ट होगा, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जब तक आप चाहें इसको आप ले सकते हैं। मिनिमम आपको है ना, कम से कम आपको 3 महीना आपको लेना है, और उससे ज़्यादा आप लेते हैं या जब तक आपको परेशानी तो आप इसको ले सकते हैं, तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो उम्मीद करते हैं आज के वीडियो को पसंद आया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा लोगों में शेयर करें। अब तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।